લીંબડી ખાતે પુનઃ વિકસિત લીંબડી રેલ્વે સ્ટેશનનું ઉદઘાટન કરતા ગુજરાત મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલ અમૃત ભારત સ્ટેશન યોજના પુનર્વિકસિત રાજ્યના વિવિધ અઢાર જેટલા રેલવે સાથે સ્ટેશનો રેલવે સ્ટેશનનું પીએમ મોદીએ વર્ચ્યુઅલી લોકાર્પણ કર્યું આ પ્રસંગે ગુજરાતના મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્રભાઈ પટેલે દસ કરોડના ખર્ચે તૈયાર કરવામાં આવેલ અધ્યતન સુવિધાવાળું લીંબડી રેલવે સ્ટેશનનું તકતીનું અનાવરણ કર્યું જ્યારે પ્રસંગે સાંસદ ચંદુભાઈ સિહોરા ગુજરાત વિધાનસભાના

और में लिडी स्टेशन का भी उद्घाटन किया गया और यहाँ पर माननीय मुख्यमंत्री प्रदान सरनाथ हस्ते पर यह हमारे लिए आज और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने काल में रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास की परिकल्पना की थी इस कड़ी में आज माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा 103 सौ तीन स्टेशन्स का उद्घाटन किया जाएगा इन स्टेशन्स में गुजरात राज्य के 18 स्टेशन्स शामिल हैं आज लिमडी स्टेशन पर माननीय मुख्यमंत्री गुजरात सरकार की उपस्थिति अपार हर्ष एवं गौरव का विषय है अच्छा सर ये जो रेलवे स्टेशन जब बन रहे उनमें क्या क्या सुविधा है जो परिकल्पना की गई थी उसमें आ, स्टेशन्स के सर्कुलेटिंग एरिया का इम्प्रूवमेंट स्टेशन्स के अंदर यात्रियों के लिए अतिरिक्त सुविधाओं हाँ का पुनर्निर्माण और दिव्यांगजनों के लिए उपयुक्त स्टेशन्स यह मुख्यतः शामिल है जहाँ जहाँ संभव हो सका है वहाँ पे स्टेशन्स के प्लेटफॉर्म्स की लंबाई बढ़ाई गई है या ऊंचाई बढ़ाई गई है और प्रॉपर साइनेजेस लगाए गए हैं साथ ही प्रॉपर टैक्टाइल मार्किंग की गई है और वेटिंग रूम्स जहाँ भी ज़रूरत है वहाँ पे वेटिंग रूम्स बनाए गए हैं जिससे कि यात्रियों की, की अतिरिक्त तो तो सुविधा प्राप्त होगी जी डी सी न्यूज साथ ही कल्पेश सुरेंद्र नगर